एक खेत में पिंकू नाम का एक छोटा हल्के पीले रंग का चूजा रहता था। वह अपने भाई बहनों से थोड़ा अलग था, धीरे चलने वाला और बाकियों की तरह चमकदार पीला नहीं था। पिंकू हमेशा पीछे छूट जाता था। उसके भाई बहन तेजी से कीड़े पकड़ लेते थे और माँ मुर्गी के पास भी उसके बड़े झुंड के लिए समय कम होता था। एक दिन तितली का पीछा करते समय पिंकू एक पत्थर से ठोकर खाकर गिर गया और उसके पैर में खरोंच आ गई। उसने दर्द में चिल्लाया, लेकिन उसके भाई बहनों ने ध्यान नहीं दिया और वे आगे निकल गए। पिंकू वहीं अकेला बैठ गया। उसे गहरा अकेलापन महसूस हुआ। वह परिवार से घिरा हुआ था, फिर भी सबसे अलग था। सूरज डूबने लगा और पिंकू